कुछ ऐसे जानवर जो आपस में मिला दिया जाए तो कैसे दिखेंगे। इससे पहले जो भी अपने माँ से प्यार करता है वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर देना। और मैं मकड़ी का धमकी नहीं देना चाहता तो नंबर 1 घोड़े और मगरमच्छ को आपस में मिला दिया जाए तो कुछ इस तरह से दिखेंगे। तो नंबर 2 चीते और कोबरे को एक साथ मिला दिया जाए तो कुछ इस तरह से दिखेंगे। और आपका नाम क्या है कमेंट में जरूर लिख देना।